परी जैसा नाम वैसे ही सुंदर, लेकिन बात बात पर रोना उसकी आदत थी। जब भी परी रोती उसकी मम्मी एक अनूठी सी लोरी गुनगुनाने लगती, पोको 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 चान। नन्ही परी इसे सुनते ही रोना भूल जाती और मुस्कुराने लगती। उसकी मम्मी ने परी के जन्मदिन पर उसके लिए एक सॉफ्ट सा टेडी बेयर बनाया ताकि परी बार बार न रोए और उसके साथ खेल सके। पोको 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 चान। तुमसे मिलकर बहुत खुशी हुई पोको चान। मम्मी ने सोचा कितना प्यारा नाम है पोको चान। इसके बाद तो परी और पोको चान एक साथ खाते, एक साथ सोते, दोनों हमेशा साथ रहते। उनका प्यार देखकर लगता था जैसे पोको चान परी का छोटा भाई हो। दोनों दिन भर एक साथ खेलते। लेकिन जैसे जैसे परी बड़ी होने लगी उसके नए नए दोस्त बनने लगे। अब वो पोको चान के साथ कम समय बिताने लगी थी। और एक दिन परी ने फैसला किया और पोको चान को अपने छोटे कजन को दे दिया। जब वो कजन बड़ा हो गया तो पोको चान किसी और बच्चे को मिल गया और यूं एक हाथ से दूसरे हाथ तक जाते हुए उसके नाक और कान भी गुम हो गए। धीरे धीरे पोको चान का रंग भी फीका पड़ने लगा। इसके बाद पोको चान एक गर्भवती महिला के पास पहुंचा। उसे देखते ही वो बोली, पोको चान। ये महिला कोई और नहीं बल्कि वही नन्ही परी थी जो अब बड़ी हो चुकी थी। उसने एक सफेद टावल लेकर सुई धागे से पोको चान को अच्छे से सी दिया। हालांकि उसके नाक और कान गायब थे लेकिन परी को उसमें पोको चान की झलक साफ दिखाई दे रही थी। बच्चे के जन्म से पहले परी अपने घबराहट भरे दिनों का हर पल पोको चान के साथ गुजारती। और तभी एक चमत्कार हुआ। परी के प्यार और लगाव ने पोको चान को जिंदा कर दिया। पोको चान ने जैसे खुद को कहा, अब से मैं परी की हर खुशी का ध्यान रखूंगा। पोको चान हमेशा न्यूबॉर्न बेबी के पास ही रहता। पोको चान जो अब तक न जाने कितने घरों से रिश्ता जोड़ चुका था, छोटे बेबीज की फीलिंग्स को अच्छी तरह समझता था। बेबी पोको चान की प्यार भरी नजरों के नीचे बड़ा होने लगा। जल्दी ही उसके बहुत से दोस्त बनने लगे। तुम ठीक रहोगे, पोको चान ने उसे लाड से देखते हुए सोचा और फैसला किया, मैं दुनिया के सारे बेबीज को खुश रखूंगा, उन्हें अच्छी तरह से बढ़ते हुए देखूंगा। मैं उन्हें वही प्यार वही देखभाल दूंगा जो उन्हें अपनी माँ से मिलती है। पोको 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 चान। पोको चान ने परी की फैमिली से विदा ली और चल पड़ा एक और नन्हे बेबी के पास।